सबसे इजी जो चीज है यहाँ पे, बच्चे के पिल्लों के पास वो कैम्फर रख सकते हैं। ठीक है, छोटे बच्चे जो होते हैं 1 साल से कम की बात कर रही हूँ मैं, तो उनके पास वो कैम्फर, लौंग, अजवाइन, ये सारी 4-5 चीजें हम लोग लिंक पे दे सकते हैं कि उसको ले के वो उसकी एक पोटली सी बना के, बट वो इतनी मतलब फ्यूमी उसमें बहुत सारा खुशबू नहीं होती, तो कपूर थोड़ा कूट के डाल देते हैं तो खुशबू भी हो जाती है। आप इनके ऑयल्स ले सकते हैं, हम लोग इसमें ऑयल बनाते हैं कैम्फर ऑयल। तो बच्चे को नहीं पता कि मुझे इनहेल करना है, तो बच्चे के मैं पिल्लों पे लगवा देती हूँ कि आपने उस बच्चे के पिल्लों पे ही लगा दो, ताकि उसकी एयर पैसेजेस में कफ एलिमेंट नहीं जमा हो और वो पूरा नाक और उसमें पूरी ब्रीदिंग उसकी प्रॉपर होती रहे।